वृंदावन की गलियां उस दिन कुछ अधिक ही चहक रही थीं। यमुना जी का जल सूर्य की किरणों से चमक रहा था और कदम्ब के वृक्ष मंद मंद हवा में झूम रहे थे। ब्रज में उत्सव का सा वातावरण था, क्योंकि आज कृष्ण ने सभी ग्वाल बालों और गोपियों को यमुना तट पर रास क्रीड़ा के लिए बुलाया था। नटखट कान्हा अपनी बांसुरी लिए मुस्कुराते हुए निकले। जैसे ही बांसुरी के मधुर स्वर गूंजे, पूरा वृंदावन आनंद में डूब गया। गायें रुक गईं, पक्षी डालियों पर बैठकर सुनने लगे और ब्रजवासियों के चेहरों पर स्वतः ही मुस्कान आ गई। राधा जी उस समय अपनी सखियों के साथ फूल चुन रही थीं। बांसुरी की धुन उनके हृदय तक उतर गई। वह स्वर प्रेम का था, आनंद का था और आत्मा को नाचने के लिए आमंत्रित कर रहा था। राधा जी ने सखियों की ओर देखा और हल्के से मुस्कुराईं। सखियां समझ गईं कि श्याम ने फिर से राधा का मन जीत लिया है। थोड़ी देर में कृष्ण यमुना तट पर पहुँचे। उन्होंने शरारती स्वर में कहा, आज कोई उदास नहीं रहेगा, क्योंकि आज केवल हंसी और आनंद का दिन है। ये सुनते ही सभी ग्वाल बाल तालियां बजाने लगे। राधा जी भी वहां आईं। कृष्ण ने उन्हें देखते ही बांसुरी की धुन बदल दी। अब वह धुन और भी कोमल और भी मधुर हो गई। राधा जी उस संगीत में खोकर नृत्य करने लगी। उनका नृत्य देखकर ऐसा लगता था मानो स्वयं आनंद साकार रूप लेकर धरती पर उतर आया हो। रास के समय न कोई छोटा था, न बड़ा, न कोई राजा, न कोई प्रजा। सभी प्रेम और खुशी के रंग में रंगे हुए थे। कृष्ण कभी ग्वाल बालों के साथ हंसी मजाक करते, तो कभी गोपियों के साथ ताली बजाते। उनकी आंखों में मस्ती थी और हृदय में सबके लिए अपनापन। राधा जी ने कृष्ण से कहा, कान्हा, तुम्हारे साथ समय कब बीत जाता है, पता ही नहीं चलता। कृष्ण मुस्कुराए और बोले, राधे, जहाँ प्रेम होता है, वहाँ समय भी आनंद में बदल जाता है। संध्या होते होते यमुना तट दीपों से सज गया। चारों ओर प्रकाश और उल्लास फैल गया। कृष्ण ने सभी को प्रेम पूर्वक माखन खिलाया। हंसी, गीत और आनंद से भरा वह क्षण हर किसी के मन में बस गया। उस दिन वृंदावन ने एक गहरा संदेश दिया, जीवन केवल कर्तव्यों का बोझ नहीं है, वो उत्सव भी है। राधा कृष्ण का प्रेम हमें सिखाता है कि सच्चा प्रेम दुख नहीं देता, बल्कि जीवन को मुस्कान, सरलता और आनंद से भर देता है। आज भी जब कहीं बांसुरी की मधुर धुन सुनाई देती है, तो ऐसा लगता है मानो राधा और कृष्ण का वही आनंदमय प्रेम फिर से जीवंत